How big can a river island be? This is Majuli Island, one of the largest river island in the world. At the beginning of 20th century, it had an area of 1255 square kilometers, which is equivalent to the area of 70 football fields. Majuli has shrunk as the river surrounding it has grown, and by 2014, the area became 352 square kilometers, which is a significant drop of 70%. Lost to erosion. This island is very unique and one of a kind, with amazing views and beautiful art. So for the next leg of my Assam trip, I decided to experience Majuli before it disappears from the map. As the name says, Majuli Island, my trip starts from Nimati Ghat, which is 3 hours long drive from Kaziranga. The thing is, because ये boat गाड़ियाँ लेके जाती हैं, तो it'll have to wait for many cars to come. तो उनका एक fixed timing होता है. तो अभी हम लोग all 1:30 हो रहा है, हम लोग पहुँच गए हैं. But अभी उसने बताया कि 2:30 बजे अगला boat होगा. तो we'll have to wait here for 1 hour. This is the place from where I had to take a boat in order to reach the island, taking more than 40 bikes, 4 cars and more than 60 people across the river. I think 2 cars tak to theek tha, ab meri phat rahi hai kyunki isme itne sare log hain, itni sari bikes hain, 4 cars. Where to safe. Right after reaching Majuli, I got welcomed with one of the most beautiful sunset I have ever come across, which got me more curious about the place. तो ये मजुली कितना बड़ा है? बहुत बड़ा है क्या यार? बहुत बड़ा है. बहुत बड़ा है क्या? 7-8 दिन लग जाएगा. 7-8 दिन लग जाएगा. ज़्यादा ही लग जाएगा. हमारे पास तो एक ही दिन है. एक ही दिन में वो कभी नहीं हो पाएगा. तो किधर किधर जाना चाहिए? सनराइज के लिए कहाँ जाना चाहिए? तो मजुली, कमलाबड़ी, अवनियाती, दक्षिण पार्क. एकदम ऐसा शांत सा जगह लग रहा है कि मतलब किसी को कोई जल्दी नहीं है, अपने आराम से सब अपने साइकिल से घर जा रहे हैं, शाम हो गई है. बहुत ही सुंदर लग रहा है यार ये तो. अभी हम लोग यहाँ पे पहुंचे और पता है रास्ते में मैंने एक बहुत ही इंटरेस्टिंग चीज देखी कि यहाँ पे जितने भी घर बने हुए हैं, मेजॉरिटी ऑफ देम थोड़ा एलिवेटेड बने हुए हैं. इनफैक्ट ये जो जगह है जहाँ पे हम लोग भी रह रहे हैं, वो भी इफ यू विल आई विल शो यू इन द मॉर्निंग कि थोड़ा एलिवेटेड बनाया हुआ है, लाइक नीचे थोड़ा सा स्टेप्स दे रखा है. Morning in Majuli was so dreamy and unusual, as if you have stepped into a different dimension. The clouds are all around you and the air is fresh and crisp. It's hard to put into words how unique this experience was. Good morning everyone from beautiful Majuli. This is the biggest river island in the world. ये पूरा island Brahmaputra river के बिल्कुल बीचों बीच बना हुआ है, जो कि काफ़ी interesting चीज़ है in itself. And this island is known for temples. यहाँ पे बहुत सारी lake हैं. अभी हम लोग Majuli main market जाने वाले हैं and वहाँ पे जाके थोड़ा सा we'll have breakfast and we'll get to know more about this place itself. So if you are planning a trip around Assam, you can actually take help from Khoka Trips. They are actually people from my college, so I know they would be pretty genuine. Yahan par inka number likha hai, inka naam likha hai, and I'll also mention it in the description, so do check out. After having a quick breakfast, we met our guide Kaustubh, who was going to show us around.
मेरा नाम कोस्टवरी सेकिया है, मैं माजुली का टूरिस्ट गाइड हूँ। भाई भाई लोग आया है तो थोड़ा दिखाऊंगा माजुली को एक्सप्लोर करने के लिए, जितना हो सके हम ट्राई करेंगे। आज तो अभी जाएंगे सत्रह देखने के लिए। सत्रह देखने के बाद हम लोग देखेंगे मक्स कल्चर के बारे में। अच्छा, उसके बाद हम लोग देखेंगे पटरी जो मिट्टी का बनता है ना, मिट्टी का बनने के लिए हम देखेंगे जाएंगे अभी। लेट्स गो एंड एक्सप्लोर माजुली। ठीक है, लेट्स गो। जब भी रेनी सीजन आता है ना, तो माजुली का एक बड़ा प्रॉब्लम है कि यहाँ पर बाढ़ आ जाता है। यहाँ पर कोई कोई रीजन है ऐसा कंप्लीट डूब जाता है। यहाँ पर आपको समुंदर जैसा मिल जाएगा आपको जब आप बाढ़ के टाइम पे आते हैं ना। तो इट वाज सरस्वती पूजा दैट डे एंड द आइलैंड वाज बजिंग विद एक्साइटमेंट। Everyone was dressed in their traditional attire and the air was filled with joy. Kaustubh took me to his college where I got to experience the festive vibe up close. So we have made it to Majuli College. This is the biggest college over here in Majuli and aaj Saraswati Puja hai, which really means a lot to the people over here. So let's go and check it out. Later we got lucky to meet Hemchand Goswami, a person who has been awarded the Padma Shri for promoting mass culture in India. Mass making ka jo process hai banane ka, banane ke liye hume 5 steps zarurat hai. To pehla to bamboo se ek base banana hai apna size ke hisab se. Acha. Aur iske baad aayega cotton cloth clay ke sath. ये बेम्बो फ्रेम के ऊपर इसे चिपकाते हैं तो अंदर का बेम्बो ही रहता है। अच्छा, ये हो गया सेकेंड स्टेज। थर्ड में आएगा ये मिट्टी और गोबर। गोबर बहुत लाइट होता है, वो पतारी के लिए जो मिट्टी है उसके साथ मिक्स करके शेप देते हैं जो कैरेक्टर के हिसाब से। तो अलग अलग का शेप्स बनाते हैं, अंदर का स्ट्रक्चर सेम रहता है। अच्छा, अब बाद में ये सुखाने के बाद अब ये आएगा अगेन क्लॉथ। दो सेकेंड वाला स्टेप था मिट्टी के साथ इसका ऊपर लगाते हैं क्योंकि कलर के लिए ये बहुत इम्पोर्टेंट है। तो बाद में ये सूख जाएगा, फिनिशिंग में आएगा पेंट। ये पेंट हो जाएगा, पहला तो वो नेचुरल कलर यूज किया था जो मिनरल स्टोन, इंडिगो, पेड़ के पत्ते। तो अभी जो प्रेजेंट टाइम में जो मार्केट का जो कलर है एक्रेलिक कलर, उसका हम यूज़ कर रहे हैं। अच्छा। तो ये फिनिशिंग में बाद में ये ड्रामा में पहनेंगे परफॉर्म के लिए। जगह नाम सामगुरी सत्र। सामगुरी सत्र एस्टाब्लिश हुआ 1663। तो इसी समय पर जो चल रहा है हमारा एक परंपरा मास मेकिंग मुखुटा। तो मुखुटा ड्रामा के लिए, तो ड्रामा मीन्स असमिज कल भावना। तो भावना में सभी कैरेक्टर मेकअप होगा, लेकिन डीमोन, एनिमल, जो अनकॉमन फेस, तो ये मास्क बना करके परफॉर्म हुआ ड्रामा में। तो ये परंपरा अभी तक चल रहा है। तो ये परंपरा पहले शुरू हुआ असम में 15th century। तो 15th century इसी समय तो असम का गुरु श्रीमंत शंकरदेव गुरुजी ने पहले एक ड्रामा बनाया। तो ये ड्रामा का नाम सिंह यात्रा। तो सिंह यात्रा मीन्स सिंह एक बड़ा पेंटिंग कृष्ण कथा बनाया। तो ये कृष्ण कथा जो कृष्ण लीला, वो लीला का साथ एक्टिंग होगा, ड्रामा होगा, ये यात्रा बोलते हैं। संगीत, म्यूजिक, डांस, ये सभी होगा। तो कृष्ण कथा, तो ये पहले असम में शुरू हुआ सिंह यात्रा। तो ये परंपरा अभी तक चल रहा है सत्र में भावना। तो भावना के लिए मास्क। ओके। सो नाउ वी हैव रीच द नेक्स्ट स्पॉट फॉर द डे। इसका कोई नाम नहीं है और आई थिंक ये गूगल मैप्स पे भी एग्जिस्ट नहीं करता है, बिकॉज दिस इज वन ऑफ द खोपचास ऑफ दिस टाउन। हर टाउन में एक ना एक खोपचा होता ही है। जैसे मैं अगर जयपुर से हूँ तो जयपुर में कुछ खोपचे होते हैं जहाँ पे सब कॉलेज वाले लोग चिल मारने के लिए जाते हैं। तो दिस वन ऑफ सच खोपचास। कौस्तुभ हैज़ ब्रॉट अस टू दिस प्लेस
दिस इज राइट एट द बैंक्स ऑफ ब्रह्मपुत्र रिवर। और यहाँ पे मैं एक इंटरेस्टिंग चीज़ आपको बताना चाहूँगा कि ये जो ब्रह्मपुत्र रिवर है ये बहुत ही ज़्यादा स्पीड में फ्लो करती है। इनफैक्ट दिस इज प्रॉब्ली वन ऑफ द रिवर्स जहाँ पे स्विमिंग इज नॉट अ गुड आइडिया। इनफैक्ट जब मैं कॉलेज में भी था तब भी सब लोग बताते थे बिकॉज इसका स्पीड बहुत ज़्यादा है, सो द मोमेंट यू स्टार्ट स्विमिंग तो वो पूरा ऐसे वर्लपूल टाइप बन जाता है एंड तुम ड्राउन हो जाते हो। एंड जब यहाँ पे बारिश आती है तो जैसा कि मैं आपको बता रहा था यहाँ पे बहुत फ्लड्स वगैरह आते हैं, तो ये जो जगह है जहाँ पे मैं खड़ा हुआ हूँ तो बारिश के टाइम पे एक्चुअली आई वुड बी ड्राउन्ड बाय नाउ। इनफैक्ट मेरे जैसे अगर 10 और खड़े कर दोगे उसके वहाँ तक पानी आता है। अगर आप चारों तरफ देखोगे तो ये पूरा एरिया, दिस होल एरिया इज़ कवर्ड विद वाटर। इनफैक्ट ये जो ऊपर पेड़ हैं ये भी ऑलमोस्ट डूब जाते हैं बारिश के टाइम पे। सो जस्ट इमेजिन मैन लाइक हाउ इट वुड बी। But yeah, this is a very good spot to just chill and have fun with your friends and enjoy the views, man. We also visited the Kshatriyas, a community of people who are known for their unique lifestyle and culture. We got to experience their way of life up close and it was truly fascinating. तो ये टेम्पल किस चीज़ का टेम्पल है? टेम्पल को ये हम लोग क्षत्रिय बोलते हैं। अच्छा, ये स्टार्ट हुआ था शंकरदेव के ज़माने में। शंकरदेव जो हमारे गुरु है ना, हाँ। तो उसने स्टार्ट किया है। जो वैष्णव धर्म है तो वैष्णव रिलीजन, उसमें जो रिलीजन है ये क्षत्रिय है। अच्छा। इसमें दो लोग रहते हैं ना, वो लोग शादी नहीं करते, इसको ब्रह्मचारी बोलते हैं, ठीक है। अच्छा, तो ये लोग मिल के लॉर्ड विष्णु को यहाँ पर आराधना करते हैं, पूछते हैं ना। तो यहाँ का सबसे इम्पोर्टेंट कल्चर है। यस, क्षत्रिय कल्चर इज बिलोंग्स फ्रॉम हियर। ओ, क्षत्रिय कल्चर। यस यस, क्षत्रिय कल्चर वेरी फेमस। क्या करते हैं जो मतलब मूर्ति है वो है स्वयं विश्वकर्मा आदि द्वारा मतलब निर्मित है। अच्छा। और जो कुरुक्षेत्र के युद्ध में जो राजस्व यज्ञ हुआ था उस टाइम जिस मूर्ति को पूजा किया था वही मूर्ति है। कोई उसके प्रतिमूर्ति नहीं है, प्रतिमा नहीं है। अच्छा, जिस मूर्ति को वहाँ पर व्यवहार हुआ था वही मूर्ति है। जो हम लोग का यहाँ पे जो दक्षिण भारत क्षेत्र है, जो मतलब बाढ़ में ना जितने भी भले ही पूरा आसाम क्यों ना डूब जाए, माजुली क्यों ना डूब जाए, दक्षिण भारत क्षेत्र में कभी एक बूंद ब्रह्मपुत्र का पानी आज तक नहीं आता। अच्छा, इधर नहीं आता आज तक नहीं। Finally, we went to the shore to experience the breathtaking sunset. The sky was painted with hues of orange, pink, and purple, and the view was simply spectacular. तो नॉर्थ ईस्ट में ये चीज़ तो होती है कि हम लोग हमेशा सनसेट चेज ही करते रहते हैं, क्योंकि यहाँ पे 4:30 बजे तक एकदम सनसेट हो जाता है। जैसे कि अभी 4:30 आप देख सकते हैं वहाँ पे सनसेट हो रहा है बिल्कुल। बट वी हैव जस्ट मेड इट ऑन टाइम, वी हैव रीच कमलाबारी घाट। दिस इज़ वन ऑफ द मोस्ट पॉपुलर लोकेशन ओवर हेयर इन माजुली, एंड यहाँ से सनसेट आप बहुत ही सुंदर एन्जॉय कर सकते हैं। तो चलिए अब एन्जॉय करते हैं। So guys, Majuli was real fun. I really enjoyed my experience over here and I'm definitely going to come back to this place again because yahan ki vibes bahut hi zyada achhi hain. Like yesterday itself when I came to the place, I really liked the whole vibe at the place. Like, you know, people are very laid back, the culture over here. Like koi kisi cheez ke liye bhag nahi raha hai, sab apne chill maar rahe hain, apne enjoy kar rahe hain. And I think that's what I mostly look from a place when I'm going to travel. Matlab I want to just like step back from my work thing and like, you know, sit and relax. Majuli is a place that will always hold a special place in my heart. The beauty of this island and the warmth of its people is something I will always cherish. It truly is a paradise on earth. In the next video, we will be exploring the adventurous Bhalukbong. So see you soon in the next one. Until then, peace.
यही नहीं,